मैं कॉल कर रहा था मम्मी, कॉल क्यों उठा रहे तुम? मैं कह रहा था जो स्लैब पे वो सब्जी रखी है ना उसको फेंक देना। क्या भाभी ने खा लिया? मम्मी वो कुत्ते की झूठी है। अरे वो कुत्ते की झूठी डोमिनेशन करती थी वो। अपने प्रोग्राम पे जाना है। भाभी को इंजेक्शन लगेंगे 14। आयो रे माँ। तो बता रहे कितना खतरनाक है, फिर भाभी भाव करते रहेंगे कुछ तक करे।